शिवरात्रि क्या है? जब आदि अनंत शिव ने शक्ति को अपनाया और संसार ने सृजन का मूल जाना, जहां हर श्वास में शिव बसे हैं और हर आह्वान में शक्ति। शिव बिना शक्ति अधूरी और शक्ति बिना शिव मौन। आत्मा से परमात्मा का मिलन है शिवरात्रि। यह केवल एक रात्रि नहीं, बल्कि ब्रह्मांड की अनंत यात्रा है।